नमस्कार विद्यार्थी मित्रों वेद डिजिटल एजुकेशन में आपनो स्वागत है आज आप नेthren 69 विषय हिंदी नो पाठ 3 नो अभ्यास सोल्यूशन की चर्चा करीछु जो चैनल में नवा होय तो चैनल ने सब्सक्राइब करजो जेथी आवी तमाम माहिती मिलती रहे प्रश्न एक समय एक के में चुटकुले पढे और कक्षा कमरे सुनाई अपने चुटकुले सुने या पढ़े उन्हें लिखिए प्रश्न एक पिता राजू तुम हर बार इतिहास में अति पूर्ण क्यों हो जाते हो राजू क्योंकि इस विषय में कभी प्रश्न उस समय के होते हैं जब मैं पैदा ही नहीं हुआ था पिता बेटा जाओ डाकघर में दो चिट्ठियां ले आओ बेटा पापा पैसे तो दीजिए पिता अरे बेटा पैसे तो सभी ले जाते हैं अगर तुम मेरे बेटे होते तो बिना पैसे के लेकर आओ पिता अरे ये तो पहले से ही लिखी है बेटा पापा अगर मेरे पास है तो लिखी चिट्ठियों पर ही लिख कर दिखाई प्रश्न त्रन सोहन सोहन बताओ अकल बड़ी या भैंस सोहन सोनल भैया પહેલા દોન કા જન્મદિન બતા પતા ચા કે કોણ બરા પ્રશ્ન ચાર ટીચર જહાશ હોતી કોણ સબસે પેદા જી કિચડ વિડીયો આગળ વધારતા પહેલા આપની એપ્લિકેશન માહિતી લઈ લઈએ પ્લે સ્ટોર જઈને વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરી શકો છો ત્યારબાદ તેમાં મોબાઈલ નંબર ડાયલ કરો ત્યારબાદ તેમાં ઓટીપી નાખ્યા બાદ પેજ ખુલશે તેમાં એક્ઝામ પેપરમાં એકમ કસોટીના સોલ્યુશન પેપર મળશે આના પર ક્લિક કરતા ધોરણ ખોલશે તમે તમારા ધોરણ પર ક્લિક કરતા વિષય ખોલશે કોઈ પણ વિષય પર ક્લિક કરતા પાઠ ખોલશે અને કોઈ પણ પાઠ પર ક્લિક કરતા પાઠની સમજૂતી સાથે સોલ્યુશન સ્વાધ્યાય પોથી સોલ્યુશન અભ્યાસ સોલ્યુશન અને ગાલા સાથે પોથી સોલ્યુશન મળશે વિડીયોને આગળ વધારતા प्रश्न पांच पिता लंका को सोने की लंका क्यों कहते बेटा इसलिए कि वहां कुंभ करने जैसे सोने वाले लोग थे प्रश्न अमित कमाल है भाई पांच साल से अपनी तुमने अपनी उम्र बत्तीस बताई और आज भी अपनी उम्र बत्तीस ही बताया पहलवान हम पहलवान हैं जो एक बार कह देते उस पर अटल रहते हैं अपनी बात से पीछे नहीं रहे प्रश्न सात सुरेंद्र नवीन इंसान की नजर ज्यादा तेज होती है या जनावर की नवीन जनावर की सुरेंद्र तुम कैसे कह सकते हो नवीन क्योंकि जनावर ही कभी चश्मा नहीं पहनते प्रश्न आठ अंकल आरती तुमने अखबार में का बिल देखा है आरती अंकल क्या शहर में लोग बिलों में भी रहते हैं नौकर मालिक आप एक साथ दो दो रोटी या क्यों खाते मालिक डॉक्टर ने मुझे डबल रोटी खाने को तो कहा है प्रश्न दस एक छोटी बच्ची ने टेलीफोन पर अपने पिताजी की आवाज़ सुनी वह जोर जोर से रोने लगी माँ ने पूछा अरे बेटी क्यों रो रही है बेटी अब इसमें से पिताजी कैसे निकालेंगे प्रश्न अग्न मालिक तू कोई भी काम करने से पहले मुझसे पूछ लिया कर नौकर मालिक रसोई घर में बिजली दूध पी रही है क्या मैं उसे भगा सुशील मेरे पिताजी जब माचिस की डिबिया खरीदते हैं तो सारी तिलिया गिनते कभी गम कम तो नहीं है गीता मेरे पिताजी माचिस की डिबिया खरीदते हैं तो सारी टीलिया जला कर देते है खराब तो नहीं है प्रश्न बे निम्नलिखित परिच्छेद के मुहावरे ढूँढे और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए उत्तर आँखों का तारा बहुत प्यारा वाक्य गौरव अपनी माँ की आँखों का तारा है प्रश्न बे कमर कसना अच्छी तरह से तैयार होना वाक्य मैंने भी प्रतियोगिता में जीतने के लिए कमर कस ली प्रश्न त्रन ईद का चांद होना बहुत दिन बाद मिलना वाक्य आजकल तुम ईद के चांद हो गए हो दिखाई नहीं देते प्रश्न चार आस्तिन का साप कपटी मित्र मित्र बनकर शत्रु जैसा व्यवहार वाक्य मैंने मनोज पूरा विश्वास किया था लेकिन वह आस्तिन का साप निकला प्रश्न पांच नजर चुकाना किसी का ध्यान न जाए इस तरह काम करना वाक्य अपराधी पुलिस की नजर चुनाकर भाग गया प्रश्न छ आग बबूला होना बहुत क्रोधित होना वाक्य नौकर से जाने पर मालकिन आग बबूला हो गई। प्रश्न त्रन लेखा के शब्दों के लिंग बदलकर वाक्य में फिर से लिखिए मेरे दादाजी यात्रा पर गए हैं। मेरे दादाजी एक आदमी ने मुझसे कहा एक औरत ने मुझसे कहा प्रश्न त्रन लेखक कहानी लिख रहा है लेखिका कहानी लिख रही है मेरी मालकिन का स्वभाव बहुत अच्छा है मेरे मालिक का स्वभाव बहुत अच्छा है प्रश्न पांच बारिश को देखकर मोर नाचने लगा बारिश को देखकर मोरनी नाचने लगी जंगल में शेर दहाड़ रहा है जंगल में शेरनी दहाड़ रही है प्रश्न सात सेठ दुकानदार में बैठे हैं। शेठानी दुकान में बैठी है प्रश्न आठ अध्यापक पढ़ रहे हैं, अध्यापिका पढ़ रही है पंडित रामायण सुनाने लगे पंडिताई रामायण सुनने लगे प्रश्न दस लड़का दुकान के पास खड़ा है लड़की दुकान के पास खड़ी है प्रश्न चार उदाहरण के अनुसार शब्द का चार पांच वाक्य में प्रयोग कीजिए मेरा घर सूरत में है मुझे अपना घर बहुत पसंद है मेरे घर में तीन कमरे हैं मैं अपना घर साफ रखता हूँ बाग नदी दोस्त पसंद कहानी बाग में फूल होते हैं, बाग में लड़के खेलते हैं मैं रोज बाग में जाता हूँ यह बाग बहुत सुंदर है नदी हम नदी में नहाते बे लोग नदी में तैरते हैं, नदी में नावें चलती हैं, गंगा पवित्र नदी है प्रश्न त्रन दोस्त एक गौरव मेरा दोस्त है मेरा दोस्त पढ़ने में होशियार है मैं अपने दोस्त के साथ खेलता हूँ जीवन में दोस्त होना जरूरी है प्रश्न चार पसंद मुझे गुलाब का फूल पसंद है दादी जी की पसंद चमेली का फूल है माँ केवड़ा पसंद करती है सबकी अपनी अपनी पसंद होती है कहानी मैं प्रेमा चंदनी की कहानी पढ़ रहा था मुझे कहानी पढ़ने का शौक है गुरुजी ने हमें एक दिलचस्प कहानी सुनाई बच्चे कहानी सुनने में मग्न है प्रश्न पांच कहावतों के अर्थ के कक्षा क्रम में उदाहरण देकर चर्चा कीजिए पहलू अकल बड़िया शरीर में बड़ा होने की अपेक्षा अकल बड़ी होती है शिक्षक हमारी अकल मेरी मस्तिष्क में होती है। मस्तिष्क में हमारी खोपड़ी में होता है हमारी खोपड़ी भैंस से बहुत छोटी होती है और अकल तो उससे और उससे भी छोटी होती है फिर भी अकल को भैंस से बड़ी क्यों कहा जाता है एक विद्यार्थी गुरुजी कद में बड़े होने से कोई बड़ा नहीं होता रोग का एक कीटाणु छोटा सा होने पर भी बीमार लगा कड़ी दवा खानी पड़ती है मजबूर कर देता है इसी तरह अकल सूक्ष्म और अदृश्य शक्ति है यह सारा ज्ञान विज्ञान मनुष्य की अकल का जलदसा है यदि भैंस अकल से होती तो वह पशु क्यों कहलाती मनुष्य के पास अकल है इसलिए वह भैंस को पालकर उसका दूध निकालता है हाथी और शेर मनुष्य के वश में हो जाते हैं इसलिए मनुष्य की अकल तो भैंस से बड़ा माना जाता है शिक्षक हाँ इसलिए तो कहावत है अकल बढ़िया भैंस प्रश्न बे असमान गिरा हुआ खजूर में अटका एक के बाद एक विपत्ति में फंसना शिक्षक गोपाल क्या इस कहावत में तुम्हें अपनी अनुभव है गोपाल हाँ गुरुजी एक बार में दादाजी के बीमार हुए उन्हें अस्पताल में भर्ती कराकर पिताजी घर लौटे तो देखा कि बाथरूम में पैर फिसल जाने पर दादी के हाथों और सिर में गहरी चोट है तब उनके मुंह से मैंने यही कहावत सुनी थी आसमान से गिरा खजूर में अटका प्रश्न त्रन आए थे हरिभजन ओटन लगे कपास अच्छा काम छोड़कर महत्वकालीन काम में लग जाना शिक्षक धवन क्या तुम इस कहावत का कोई उदाहरण दे सकते हो धवन क्यों नहीं गुरुजी? मेरे चाचा जी फिल्म में अभिनेता बनने के लिए लखनऊ में मुंबई आए थे बहुत कोशिश की पर किसी फिल्म में मौका ही नहीं मिला आखिर उन्हें एक दफ्तर में क्लर्क बनने का जीविका चलानी पड़ी एक दिन मैंने उन्हें मुंह से एक कहावत सुनी थी आए थे हरि भजन और प्रश्न चार जो गरजते हैं वो बरसते नहीं जो डिंग मारते हैं वो काम में नहीं कर सकते शिक्षक सलीम क्या तुम इस कहावत का उदाहरण दे सकते हो सलीम गुरुजी हमारे मोहल्ले में बरसों से पानी की दिक्कत है पिछले नगर पालिका चुनाव में हर पार्टी के नेता ने लोगों से कहा कि यदि चुन कर आए हैं तो कुछ दिनों के लिए लोगों को नियमित रूप से भरपूर पाना दिखाएंगे चुनाव हुए दो साल हो गए जो उम्मीदवार जीता वह वह अभी तक भी नजर नहीं आया अब इसे आप क्या कहेंगे शिक्षक सच है जो गरजते हैं वो बरसते नहीं प्रश्न पांच जैसी करनी वैसी भरनी जो जैसा करता है और उसके अनुसार ही पल भुगतना पड़ता है सूरज क्या इस कहावत में तुम सच मानते हो सूरज गुरुजी कभी मैं स्कूल आ रहा था तो युवक एक महिला के गले से सोने की जंजीर झटकने पर भाग था महिला के चिल्लाने पर लोगों ने उसे पकड़ लिया और उसकी खूब पिटाई की फिर उसे पुलिस के हवाले कर दिया अब इस हमें क्या करेंगे मोहन जैसी करनी वैसी भरनी थैंक यू